وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا کہ ہم نے آپ پر دین اسلام کی نعمت کو مکمل کر دیا, دین اسلام کو پسندیدہ دین قرار دیا. اس آیت کریمہ کے نزول کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کو اشارہ دے دیا کہ اس دنیا کے اندر سب کے اوپر موت واقع ہونے والی ہے, اور وہ واقعہ آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب سورہ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا یہ نازل ہوئی, اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ آپ نے دین کے تعدین کے مشن کو مکمل کر دیا, فتح یابی آپ کو حاصل ہو گئی, آپ نے دین اسلام کی توحید کی تعلیم کو, اتباع رسول کی تعلیم کو دنیا کے سامنے عام کر دیا, اور آپ نے دیکھ لیا کہ دین اسلام میں لوگ فوج در فوج اور گروہوں کی شکل میں داخل ہو رہے ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا, اور آپ اللہ رب العالمین کی جانب مائل ہو جائیں, اس سے استغفار کریں, اس کی تسبیحات بیان کریں, اس کو یاد کریں, اور اللہ رب العالمین کی نعمتوں پر شکر گزاری ادا کریں. اور فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا جو کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چہیتی بیٹی تھی, ان کے کان میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ فرمایا, وہ رونے لگی, دوبارہ کچھ کان نے کہا وہ ہنسنے لگی. لوگوں نے پوچھا کہ کون سے اسباب تھے کہ ایک ہی لمحے میں آپ کے زارو قطار آنسو بہنے لگے اور دوسرے ہی لمحے میں آپ مسکرانے لگی. فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورت کے نزول کے بعد میرے کان میں کہا کہ میں اس دنیا سے رخصت ہونے والا ہوں, میں تم لوگوں کو چھوڑ کر کے جانے والا ہوں, میرے اوپر موت واقع ہونے والی ہے. اور اس کے بعد جب میں رونے لگی تو میرے دوسرے کان میں کہتے ہیں کہ بیٹی تجھے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, ہماری اور تیری ملاقات جنت میں ہوگی, ہم جنت میں ایک ساتھ ہوں گے. اس پر وہ کھل کھلا گئی, مسکرا گئی, اور انہوں نے دنیا کو پیغام دے دیا. آپ دیکھیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی اپنے مشن کو مکمل کیا, مسجد نبوی کا ممبر تھا, آپ اس تک لائے جاتے تھے, کندھوں کا سہارا دے کر کے مصلی تک پہنچایا جاتا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کے سامنے اسلام کے پہلے خلیفہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امامت کے لیے بڑھا کر کے آگے کی زندگی کے اشارات بھی دیے, لیکن آپ کی زندگی اللہ رب العالمین سے ملنے کی قربت, دنیا سے رخصت ہونے کا جو تل حقیقت تھی اس کو سامنے رکھ کر کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار مسلمانوں کو وصیت فرمائی کہ تم نمازیں نہ چھوڑنا, تم اپنے خادموں اور غلاموں اور ماتحتوں کے ساتھ بدسلوکی نہ کرنا. آپ نے بار بار فرمایا کہ تم لوگ اللہ رب العالمین سے اپنی خواتین کے بارے میں ڈرتے رہو, تم لوگ بار بار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی کہ سود کو چھوڑ دو, حرام کمائی کو چھوڑ دو, حلال پر اتفاق کرو, پاکیزہ زندگی اختیار کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے خطبے میں یہاں تک فرمایا کہ میں جاہلی دور کے رسم و رواج کو اپنے پیر تلے کچلتا ہوں, یہاں تک فرمایا کہ میں سود اور سود کے سارے کاروباروں کو اپنے پیر کے نیچے کچلتا ہوں. تم لوگ سن لو کہ اگر کوئی سود کھاتا تھا تو اس سے توبہ کر لے, حلال روزی کی جانب پڑھے, حلال روزی پر اتفاق کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ عظیم شخصیت, آپ سے زیادہ محبوب ترین شخصیت ہماری نظر میں کوئی نہیں ہو سکتی, لیکن اتنی عظمت رکھنے والا نبی جس کے اوپر قرآن مجید جیسا عظیم معجزہ نازل کیا گیا, وہ نبی جس کے بارے میں یہاں تک فرمایا گیا کہ وہ سید الانبیاء ہیں, انبیاء کرام کا سردار ہے, وہ نبی جس کے بارے میں قبر میں آنکھیں مجھنے کے بعد جب ہم دفن کیے جاتے ہیں تو تین سوالوں میں سے ایک سوال اس نبی کے بارے میں ہوتا ہے. اس نبی کی عظمت یہ تھی کہ جب کفار و مشرکین مکہ نے اس کی حقیقت کو جاننے کے لیے یہ چیلنج کر دیا کہ اگر آپ نبی برحق ہیں تو چاند کے دو ٹکڑے کر کے دکھائیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
अल्लाह रब्बुल आलमीन की इजाजत से चांद की जानिब इशारा किया और चांद दो टुकड़े हो गया। दुनिया ने यह हकीकत देखी, वो नबी जो अजमत वाला नबी था, लेकिन दूसरी जानिब उसकी हलाल खोरी देख ले, उसकी निजी जिंदगी देख ले, घर में खाने के लिए तीन तीन महीने तक चूड़ा नहीं मिलता था। वो नबी जब सवेरे अपनी बीवियों के घरों का गश्त लगा करके उनसे हालचाल, बीमार पुरसी और खबर खैरियत पूछता था, तो सबसे पहले खैरियत पूछने और सलाम दुआ करने के बाद ये कहता था कि अगर कुछ घर में खाने के लिए पीने के लिए है तो लाओ मुझको दो, क्योंकि वो रात से भूखा था, उसका गले का मुंह आता था। वो नबी आखिर समा इतनी पाकीज़ा जिंदगी उसने गुजारी, हमारे रास्ते में किसी अंदाज का बिगाड़ न पैदा होने पाए, हमको रुदो हिदायत के रास्ते पर ला करके खड़ा करने के लिए उसने सारे जतन किए। रात की तारीकी में, रात की तन्हाई में वो अल्लाह रब्बुल आलमीन को याद करके रोता था, गिड़गिड़ाता था, उसके पैर मुबारक में वर्म आ जाया करता था, उसके मुबारक सीने से कहाई में उबाल खाने वाली चीज के मालिन आवाज पैदा होती थी, उसके चेहरे मुबारक पर वर्म आ जाता था। अम्मा आयशा ने उनसे कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके तो अगले पिछले सारे गुनाह माफ कर दिए गए, आप अपने आप को इतना परेशान क्यों करते हैं, इतना हलकान क्यों करते हैं। आपने फरमाया अफला अकूनु अब्दन शकूरा, कि क्या मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्रगुजार बंदा न बन जाऊं। उस नबी को जिसके बारे में कब्र में सवालात किए जाएंगे, जवाब देने पर कामयाबी और जवाब न देने पर कब्र के दोनों पार्टों को आपस में मिला दिया जाएगा, फरिश्तों को मुसल्लत कर दिया जाएगा, वो दोनों कामों के दरमियान यानी हमारे सर के बीच में लोहे के हथौड़ों से कयामत तक वार करते रहेंगे और ऐसी चीख निकलेगी कि सारी मखलूकात इंसानों और जिन्नातों के अलावा उसको सुन करके बिलबिला उठेंगी। वो नबी अक्दस, वो नबी मुकद्दस, वो नबी अजीम, उस नबी के बारे में भी आप अगर मुताला करें, उसकी जिंदगी के आखिरी अय्याम को देखें, तो आयशा सिद्दीका हमारी माँ थी, उन पर कुर्बान जाए हमारी बच्चियां, हमारे खानदान, हमारे माल, हमारा मालो दौलत, हमारे माँ बाप, हमारा सारा का सारा सरमाया नबी आखिर जमा, उसके पूरे खानदान, हमारी माओ और सहाबे किराम पर कुर्बान जाए। अम्मा आयशा बैठी हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख लगाए हैं उनकी राम से, देख लगाए हैं उनके सीने से, और रूह कब्ज होते होते आपका मुबारक जिस्म उनकी रान पर आ जाता है और उसी वक्त फरमाते हैं अल्लाहुम्मा अर्रफीक अलआला इल्ला रब्बुल आलमीन, मैं तेरे पास आने वाला हूँ। ये सूरत हाल थी, दुनिया ने वो मंजरनामा भी देखा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह कब्ज की गई और सहाबे किराम अपना आपा खो करके बाहर निकल पड़े। सहाबे किराम ने अपना होश हवास खो दिया। उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो आने वाले वक्त में इस्लाम के दूसरे खलीफा बनने वाले थे, उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जिनके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जिस गली से उमर गुजर जाता है शैतान नहीं गुजरता, उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जिनकी राय की तायीद में कुरान मजीद की आयतों का नुज़ूल होता है वो आप में से बाहर हो जाते हैं। कहते हैं कि जिसने कह दिया कि मेरे प्यारे हबीब की मौत हो गई है उसकी गर्दन होगी और मेरी तलवार होगी, नतीजा क्या होता है? अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मिंबर लगवाते हैं और आकर के मिंबर पर खड़े होकर के सारे लोगों को जमा किया जाता है और फरमाया जाता है वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लिहि रुसुल अफइन मात औ क़ुतिल इन्क़लबतुम अला आक़ाबिकुम, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल आलमीन के रसूल हैं, उसके नबी हैं और इनसे पहले भी अंबिया किराम आए और गुजर गए, मौत हो गए, अगर इस नबी को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दिया जाए या इनकी वफात हो जाए तो क्या तुम बेड़ियों के बल अपने दीन से डर जाओगे? और उसके बाद फरमाया कि तुम लोग सुन लो, मन काना यअबुदु मुहम्मदन فَإِنَّ مُحَمَّدًا قَدْ مَاتَ، سن لو کہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا وہ سن لے
कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो गई है। वमन कान यअबुदुल्लाह फइन्नल्लाह हय्युन ला यमूत, और जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करता था वो भी सुन ले कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जिंदा है और मरने वाला नहीं है, हमेशा से है, हमेशा रहेगा। सही बुखारी की रिवायत है। ये सुनने के बाद उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मुझको ऐसा लगा कि गोया इस आयत करीमा को मैंने कभी सुना ही ना हो। अजीब और गरीब कैफियत थी। सहाबे किराम के दरमियान इस्लामी खलीफा मुतय्यन करने के बारे में इख्तिलाफ वाके हो गया, लेकिन कुरान और सुन्नत पर मजबूती से कायम रहने के नतीजे में, दीन इस्लाम पर कायम रहने के नतीजे में, हलाल और हराम की तमीज करने और हलाल पर इत्तेफाक करने के नतीजे में, कुरान और सुन्नत को अपना पेशवा और रहनुमा तस्लीम करने के नतीजे में सारे इख्तिलाफात धीरे धीरे खत्म कर दिए गए और मुसलमान नए जोश और वलवले के साथ इस्लाम के मिशन को, तौहीद के मिशन को, इत्तेबाए रसूल के मिशन को, उलमाए किराम के एहतराम के मिशन को लेकर के आगे बढ़ा और देखते देखते इस्लामी दौलत को मुनज़्ज़म कर दिया गया। तो इस दुनिया ने सबसे बड़ा हादसा जो देखा वो नबी आख़िरुज़्ज़मा जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का हादसा था। कोरोना वायरस का जो दौर गुजर रहा है, हम 8 महीने 10 महीने से जिस अंदाज से लॉकडाउन की जिंदगी और उसके बाद अचानक अमवात की जिंदगी, एक मौत की खबर आती है और देखते देखते दूसरी मौत, देखते देखते तीसरी मौत और देखते देखते कई कई अमवात की खबरें आकर के हमारा जहन झिझोड़ देती है। अगर कोरोना वायरस की मौतों ने, इसकी हकीकत ने हमको ये नहीं बताया कि हमारी हकीकत क्या है, हम कितने कमजोर हैं, तो हकीकत ये है कि कोई मुसलमान इस दुनिया में जिंदगी गुजारने का हकदार नहीं है। कोरोना ने हमको बता दिया कि हमारा बाप मरता है तो बेटा लाश को हाथ नहीं लगा सकता, उसका चेहरा नहीं देख सकता। कोरोना ने हमको बता दिया कि तुम इतने कमजोर हो कि इससे पहले एक छोटा सा कीड़ा जिसको हम मच्छर कहते हैं, वो मच्छर तुमको डंक मारता था, तुम डेंगू में मुबतला होकर के चंद दिनों में इस दुनिया से रुखसत हो जाते थे, लेकिन रब्बे कायनात ने अब तुम्हारे सामने एक ऐसा कीड़ा भेजा है, एक ऐसा वायरस भेजा है जिसको हम मशीनों की मदद के बगैर देख भी नहीं सकते। हाथ में कहीं हाथ लगाया, वो हमारे हाथ के जरिए हमारे जिस्म में दाखिल होता है और देखते देखते फेफड़े फेल हो जाते हैं, अस्पतालों में जाकर के हम फौत हो जाते हैं, लाशों को पैक करके हमारे हवाले किया जाता है और 10-20 लोग उसका जनाजा पढ़ के उसको दुनिया से रुखसत कर देते हैं। सूरत हाल यह है कि हमको गुस्ल देने की इजाजत नहीं मिली। सूरत हाल यह है कि हम बाकायदा सलाते जनाजा अदा नहीं कर सके। इससे हमें मौत की हकीकत का अंदाजा होता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, जो आयत करीमा मैंने शुरू में तिलावत की है उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم ثم تردون الى عالم الغيب والشهاده فينبئكم بما كنتم تعملون। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि सुन लो, जिस मौत से तुम भागे फिरते हो, तुम्हें जरा सा जुकाम होता है, थोड़ी सी खांसी आती है, ब्लड शुगर बढ़ जाती है, ब्लड प्रेशर कंट्रोल से बाहर होता है, तुम्हारे बच्चे तुमको लेकर के एम्बुलेंस के जरिए अस्पतालों में ढोके फिरते हैं, अस्पतालों में बेहतर से बेहतर इलाज के लिए जायदादें तक बेच दी जाती है कि बाप का सही तरीन इलाज हो सके। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया ये सब की सब चीजें, ये सारी की सारी तदाबीर मौत से भागने की तदाबीर है। तुम चाहते हो कि तुम्हारे बड़ों को, तुम्हारे बाप को या बाप की निगाह में अगर बेटा बीमार हो जाए तो तुम्हारे बेटे को चंद दिनों की जिंदगी और मिल जाए। कितने लोग ऐसे हैं जो कैंसर में मुब्तला होकर के देखते देखते दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया قل ان الموت الذي تفرون منه, सुन लो कि जो मौत जिससे तुम भागते हो, जिससे तुम भागते फिरते हो, فانه ملاقيكم, वो अनकरीब तुमसे मुलाकात करने वाली है। ये मौत जब आती है तो ये नहीं देखती
किसके पास कितना बैलेंस है। ये मौत जब आती है तो ये नहीं देखती कि किसकी क्या उम्र है। ये मौत जब आती है तो ना बचपना देखती है, ना जवानी देखती है, ना अधेड़ उम्री देखती है, ना बुढ़ापा देखती है। जब ये मौत आती है तो एक तरफ से लोगों को साफ करके निकल जाती है। अल्लाह कुरानी ने फरमाया فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ, जिस मौत से तुम भाग रहे हो ये मौत तुमसे मिलने वाली है। ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ, और सुन लो कि मौत के बाद तुम लौटा दिए जाओगे उसी रब की जानिब जिस रब ने एक हकीर पानी के जरिए जो शर्मगाहों से निकलता है उसके जरिए तुमको पैदा किया था, उसी रब की जानिब लौटाए जाओगे, कब्र के हवाले कर दिए जाओगे। वो बच्चे जो तुम्हारे बुखार को बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, वो बच्चे जो तुम्हारे खांसी जुकाम को बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, वो बच्चे जो तुम्हारी बीमारियों को बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, वही बच्चे तुम्हारी मौत के बाद सिसकते हुए आंसू बहाते हुए अपने कंधों पर तुमको उठाएंगे और ले जाकर के कब्र के हवाले कर देंगे। ये एक मुसलमान हकीकत है, ये एक तल्ख हकीकत है, इसको हमें याद रखना चाहिए। तो फरमाया ثم تردون الى عالم الغيب والشهاده فينبئكم بما كنتم تعملون, उसके बाद तुम उस रब की जानिब लौटा दिए जाओगे जो गायब चीजों को भी जानने वाला है और हाजिर चीजों को भी जानने वाला है। वो रब जो जानता है कि तुमने तारीखियों में, रात के अंधेरों में, तन्हाई में लोगों के निगाहों से बच करके कौन से गुनाहों को अंजाम दिया। वो रब ये भी जानता है कि तुम अलैलान लोगों के सामने कौन से अमाल करते हो। वो रब जानता है कि तुमने अपने मौत के लिए कितनी तैयारी की है। इस वजह से अपनी मौत की तैयारी करके उस रब की जानिब लौटाए जाने के दिन को याद करो, अपनी मौत को याद रखो। ये मौत तुमको दुनिया के अंदर हलाल पर इत्तेफाक करने पर आमादा करती है, ये मौत तुमको दुनिया के अंदर रिश्तेदारियों को जोड़ने पर आमादा करती है, ये मौत तुमको दुनिया के अंदर नमाजों की पाबंदी करने पर आमादा करती है, ये मौत तुमको दुनिया के अंदर कुरान और सुन्नत की तरवीज के लिए, कुरान और सुन्नत के लिए तआवुन करने पर आमादा करती है, ये मौत तुमको दुनिया के अंदर खैर के कामों पर, सदकात और खैरात पर, कुरान और सुन्नत की पैरवी पर, सहाबे किराम के एहतराम पर, नबी आखिर जमा की पैरवी पर और शिर्क और बिदआत से बचने पर आमादा करती है। इस वजह से इस मौत को याद रखो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया तुम आलिमुल गैब व शहादा की जानिब लौटा दिए जाओगे और उसके बाद फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून, तुमको बता दिया जाएगा, तुमको बाखबर कर दिया जाएगा तुम दुनिया के अंदर जो कुछ करते थे। हमको अपनी गिरेबानों में झांक करके इस बात का अंदाजा करना होगा कि हम कुरान और सुन्नत की कितनी पैरवी करते हैं। हमको इस बात का अंदाजा करना होगा कि हम दुनिया के अंदर इस्लाम के कौन से जाब्तों को कबूल करते हैं और किन चीजों की मुखालफत करते हैं। हमारी ये जिम्मेदारी है कि हम कुरान और सुन्नत की पैरवी करें। हमारी ये जिम्मेदारी है कि हम अपने मौत के बाद की जिंदगी को याद करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसी मौत का नक्शा खींचते हुए फरमाया कि कुल इन्नल मौत अल्लज़ी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि अगर जब ये मौत आकर के तुमको दबोचती है, चाहे तुम बड़े बड़े किलों के अंदर जिंदगी गुजारो, महफूज मकामात पर भाग जाओ, अपने शहर को छोड़ करके कहीं दूसरी जगह पर चले जाओ, लेकिन मौत जब आती है तो तुमको दबोच लेती है। वलौ कुंतुम फी बुरूजिन मुशय्यदा, अगरचे तुम मजबूत किलों के अंदर जिंदगी गुजार रहे हो। ये मौत एक अटल हकीकत है, इसको याद करना हमारी जिम्मेदारी है। और कोरोना वायरस के एक ऐसे वायरस ने जो हमको नजर भी नहीं आता, उसने हमको हमारी मौत की हकीकत बता दी। इस दुनिया ने ऐसे ऐसे वाकयात देखे, ऐसे ऐसे हादसात देखे कि लाखों करोड़ों लोग इस दुनिया से फौत हो गए। इसी 8 से 10 महीने में इसी सरजमीन पर तिजारत करने वाले और बंबई की सरजमीन पर तिजारत करने वाले जिनका तोत ही बोलता था, वो भी देखते देखते इस दुनिया से रुखसत हो गए। हम किसी को बचाना चाहें तो नहीं।
नहीं बचा सकते। डॉक्टरों की पूरी टीम, सारे के सारे अस्पताल, पूरी जिंदगी का सरमाया जमीने बेच करके जान बचाने की कोशिशें, तो आए सारी की सारी चीजें राय गा जाती है कि मौत आती है तो आकर के दबोच करके ले जाती है। हाथ साथ हम देखते हैं कि इंसान नौजवान भागा है, घर से निकला, घर के सामने की सड़क पर उसको किसी गाड़ी ने कुचल दिया और मौत के हवाले हो गया। इस वजह से हमको ये समझना होगा कि मौत ये इंसान की जिंदगी ये पानी का बुलबुला है जो पानी में उड़ता है और उठने के बाद ये फूट जाता है। दुनिया की कोई ताकत उसको फूटने से बचा नहीं सकती। इस वजह से हमारी जिम्मेदारी है कि हम कुरान और सुन्नत की पैरवी करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है जो सही मुस्लिम की हदीस मैंने आपके सामने बयान की, उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है इदा मातल इंसान इनकता अनहु अमलहु इल्ला मिन सलात। इंसान जब मर जाता है, इस दुनिया से रुखसत हो जाता है, तो उसके अमाल का सिलसिला उसके रुखसत होने के साथ रोक दिया जाता है, उसके अमाल से उसको सवाब मिलने का सिलसिला रोक दिया जाता है, सिवाय तीन चीजों के। तीन चीजें ऐसी हैं जो इस तल हकीकत यानी मौत के बाद की जिंदगी में भी काम आने वाली। इस मौत के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको ये भी हिदायत दी कि लज्जतों को काट देने वाली, लज्जतों को तोड़ देने वाली, लज्जतों को मस्त कर देने वाली और दुनियावी रंगीनियों से हमको बेतवज्जो कर देने वाली मौत को याद करो, क्योंकि ये मौत तुमको आखिरत की कामयाबी पर आमादा करती है, आखिरत की जिंदगी की जवाबदेही पर आमादा करती है। ये मौत दुनिया के अंदर तुमको नेकियां करने पर आमादा करती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब इंसान मर जाता है तो सारे के सारे अमाल का सिलसिला काट दिया जाता है सिवाय तीन चीजों के। इल्म युन्तफ़ऊ बिही, ऐसा इल्म जो उसके पास था, लोगों को उसने सिखाया, उस इल्म के जरिए जब तक फायदा पहुंचाया जाएगा, उठाया जाएगा, जब तक मरने वाले को उस इल्म से फायदा पहुंचाने और इल्म सिखाने और इल्मी तरीकों पर लोगों को ला करके चलाने, राहे हिदायत पर ला करके खड़ा करने के नतीजे में उसको भी फायदा पहुंचता रहेगा। और उस सदाकतिन जारियतिन, और फरमाया यह सदके जारिया, वो इंसान इल्मी काम नहीं करता लेकिन इल्मी कामों को तरवीज देने में, कुरान और सुन्नत की तरवीज में, कुरान और सुन्नत की पैरवी में उलमाए किराम का साथ देता है, मदारिस इस्लामिया का साथ देता है, मसाजिद की तामीर में दिलचस्पी लेता है, अल्लाह और अल्लाह रसूल की सदाओं को दूर तक पहुंचाने के लिए वसाइल पैदा करता है। ये सदके जारिया है। इंसान मस्जिद बनवा दे, लोगों के पानी पीने का इंतजाम कर दे, खाना खिला दे, गरीबों की भूख को मिटा दे, मिस्कीनों और नादार लोगों का तआवुन कर दे, ये सारी की सारी चीजें सदके जारिया हैं। और फरमाया औ वलदिन सालिहिन यदऊ लहू, या ऐसा बच्चा जो उसके लिए दुआ करता है। बाप मर गया, बच्चा तभी दुआ करेगा जब बाप ने बच्चे को बच्चा बनाया हो और साथ में मुसलमान बनाया हो। बाप के लिए बच्चा तभी दुआ करेगा जब बाप ने उसकी इस्लामी तरबियत अंजाम दी हो। बच्चे आजकल के दौर में नाफरमान निकल जाते हैं, बच्चों को माँ बाप देख देख करके आंसू बहाते हैं कि हमने इसको पाला, पढ़ाया लिखाया, किसी काम के लायक बनाया, लेकिन हमारे ऊपर आंखें गुर्रा करके हमारी तौहीन करता है, हमारी नाफरमानी करता है। हमको खुद सोचना होगा कि हमने बचपने से बच्चे की इस्लामी तरबियत की या नहीं की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब बच्चा 7 साल का हो जाए तो उसको नमाज पढ़ने का हुक्म दो, 10 साल का हो जाए, 3 साल की तरबियत के नतीजे में भी बानमाजी न बने, नमाजों की पाबंदी न करे, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुकूक अदा न करे, अल्लाह रब्बुल आलमीन के आगे न झुके, 3 साल की मेहनत की राय गा जाती नजर आए, तो बच्चे के साथ सख्ती की जाए, उसको मारा जाए, उसको सजाएं दी जाए और उसको बता दिया जाए कि हमारे खानदान में नमाजी बच्चों की गुंजाइश है, बेनमाजी बच्चों की गुंजाइश नहीं। हमारे बड़ों की जिम्मेदारी है कि बच्चों की इस्लामी तरबियत करें,
ताकि हदीस का ये तीसरा टुकड़ा और वलद صالح يدعو له कि नेक बच्चा जो माँ बाप के लिए दुआएं करे, ये दुआएं जब तक की जाएंगी मौत के बाद भी ये दुआएं माँ बाप को फायदा पहुंचाएंगी। इस वजह से हमारी जिम्मेदारी है कि हम बच्चों को दुनियादार ना बनाएं, दुनिया में तरक्की करने का हुनर जरूर सिखाएं, तिजारत का माहिर जरूर बनाएं, उसके पास बैंक बैलेंस हो, मालो मता हो, दुनिया की रंगीनियों में बच बचा करके वो किसी तरह से जिंदगी गुजारने का हुनर जाने, लेकिन इस्लामी तालीमात को, इस्लाम के दामन को छोड़ने वाला न बने। वो तौहीद को समझे, कुरान सुन्नत को समझे, वो इस बात को समझे कि बाप मर जाता है तो चने नहीं गिने जाते, बाप मर जाता है तो 30वां और 40वां नहीं किया जाता, बल्कि वो इस बात को समझे कि बाप के मरने के बाद, बड़ों के गुजर जाने के बाद उनके लिए कौन सी जिम्मेदारी हमारे ऊपर है। वो इन बातों को समझे, उसकी तरबियत ऐसी की गई हो कि बाप मरे तो बेटा इस काबिल बन जाए कि बेटा सलाते जनाजा अदा करा सके, क्योंकि बेटा ही सबसे ज्यादा हकदार है जो बाप की सलाते जनाजा अदा कराए। हमारी जिम्मेदारी है कि हम मौत जैसी अटल हकीकत को याद रखें। अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, अबू दाऊद की सही रिवायत है, फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुन फिद दुनिया कअन्नक गरीब औ आबिर सबील, इस दुनिया में ऐसी जिंदगी गुजारो जैसे अजनबी लोग जिंदगी गुजारते हैं। अजनबी की जिंदगी, इंसान लोगों के दरमियान है लेकिन न कोई उसको जानता है न वो किसी को जानता है, अजनबी जिंदगी गुजारो। इंसान जब अजनबी होता है तो सारे के सारे वसाइल महदूद होकर के उसके गिर्द घूमने लगते हैं, वो मस्करत की जिंदगी गुजारता है, महदूद जिंदगी गुजारता है, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन को राजी करने का ज्यादा से ज्यादा मौका पा लेता है। वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस दुनिया में ऐसे रहो जैसे एक अजनबी आदमी जिंदगी गुजारता है, और आबिर सबील या रास्ता तय करने वाला मुसाफिर जिंदगी गुजारता है। कोई मुसाफिर जब घर से निकलता है तो एसी और फ्रिज को लेकर के नहीं निकलता, कोई मुसाफिर जब घर से निकलता है तो अपने घर का, अपने बेडरूम का बेड और दूसरे भारी भरकम सामान लेकर के नहीं निकलता, जब वो निकलता है तो एक छोटी सी अटैची लेकर के जरूरी सामान उसमें डालता है, 10-20 दिन के सफर जो उसका इरादा है उसकी तकमील के लिहाज से बाज दवाएं लेता है, थोड़ा बहुत पानी लेता है, थोड़ा बहुत कुछ खाने पीने का सामान रखता है, बदलने के लिए कपड़े रखता है और निकल पड़ता है, और उसके सामने उसका नुक्ते नजर और उसका निशाना वो मंजिल होती है जिस मंजिल तक उसको 10वें दिन या दूसरे तीसरे दिन पहुंचना है, पहुंच करके काम काज करना है, फिर जल्द से जल्द लौट करके अपने बीवी बच्चों के दरमियान आकर के उनको मुस्कुराता हुआ, खेलता हुआ और अपने साथ चहल करता हुआ देखना है। ये एक मुसाफिर की जिंदगी होती है। ऐसे ही एक मुसलमान इस दुनिया में मुसाफिर के तरीके की जिंदगी गुजारे कि जरूरी सामान तो ले ले और उसका नुक्ते नजर और उसका निशाना कब्र की मंजिल और आखिरत की दुनिया हो कि कब्र में हमको जवाब देना है, आखिरत में जवाब देना है, तेजी के साथ उसकी तैयारी करे और चंद मिनटों या चंद सालों या चंद अय्याम की जिंदगी ऐसे ही गुजार दे कि वो फजूल खर्चियों से बच जाए, दुनिया की चमक दमक से बच जाए, झूठ बोलने से बच जाए, किसी को धोखा देने से बच जाए, किसी के साथ रिश करने से बच जाए, नशा आवर चीजों को इख्तियार करने से बच जाए, टेलीविजन के फितरों से बच जाए, सोशल मीडिया के फितरों से बच जाए। और बदकिस्मती ये है कि आज के दौर में हमको टेलीविजन और सोशल मीडिया के फितरों ने दीन की रोशनी में, दीन की लालच में भी गुमराह करके रख दिया है। आज के दौर में जो चमक दमक का दौर है, हमारा कुल की कुल कायनात दीन भी सीखना है तो उलमाए किराम से बेजारी पाई जाती है, हम सोशल मीडिया की जानिब दौड़ते हैं, उलमा से वजू नहीं करते, उलमा का एहतराम नहीं करते। आज के दौर में गैर उलमा मुस्लिहीन और वाइजीन और ब्रादर्स के फितरे ने इस बम्बई की सरजमीन को तबाह करके रख दिया। माफ फरमाएंगे, बात तो तल्ख है लेकिन ये एक मुसलमा हकीकत है कि जहल
ہمارے گھرانوں کے اندر داخل ہو رہا ہے. ہم قرآن و سنت سے قریب ہونے کی کاوشیں کر رہے ہیں, قرآن و سنت کے لیے اپنے سرمایے کو لگانے کے باوجود غلط انتخاب کے نتیجے میں قرآن و سنت سے حقیقت میں دور جا رہے ہیں. ہماری ذمہ داری ہے کہ علماء کرام سے جڑیں, ان کے لیے انتظامات کریں, مدارس اسلامیہ کو مضبوط کریں, اور سوشل میڈیا اور ٹیلی ویژن کی زندگی سے توبہ کر کے صرف اس اصل کی جانب جائیں جس اصل کی بنیاد صفہ کے چبوترے سے شروع ہو کر کے قیامت تک قائم رہنے والی ہے. اللہ رب العالمین ہم کو قرآن و سنت کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہم کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن و سنت کی پیروی کریں, اپنی موت کی اگر حقیقت کو یاد رکھیں, موت کی تلخی ہمارے سامنے ہمیشہ ہو. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کنت نہیتکم عن زیارت القبور الا فزوروها, میں نے تم کو قبروں کی زیارت سے روکا تھا, اب تم زیارت کیا کرو. فإنها تذكركم الآخرة, کیونکہ قبروں کی زیارت کرنے سے تم کو آخرت یاد آتی ہے. اور ابن عمر رضی اللہ عنہما کی ابو داؤد کی جو روایت ذکر کی اس میں ابن عمر رضی اللہ عنہما اس کی شرح کر کے فرماتے ہیں اذا اصبحت فلا تنتظر المساء, کہ تم سن لو کہ عابر سبیل یعنی راستہ چلتے مسافر کی زندگی یا غربت کی زندگی مسکنت کی زندگی تم کیسے اختیار کر پاؤ گے. سن لو اذا اصبحت فلا تنتظر المساء, جب تم صبح پالو, صبح کا وقت تم کو مل جائے, رات کی نیند کے بعد تم صبح بیدار ہو جاؤ تو شام کا انتظار مت کرو. وَإِذَا أَمْسَيْتَ فَلَا تَنْتَظِرِ الصَّبَاحَ, اور جب شام کا وقت مل جائے تو صبح کا انتظار نہ کرو. اس سے خوبصورت تعبیر, اس سے خوبصورت شرح اس مبارک روایت کی اور کوئی نہیں ہو سکتی. اس وجہ سے ہمیں اپنی زندگی کے ہر لمحے کو زندگی کا آخری لمحہ سمجھ کر کے کاموں کو انجام دینا چاہیے. اگر ہم آخری لمحہ سمجھیں گے تو حلال و حرام میں تمیز کریں گے, آخری لمحہ سمجھیں گے تو بچوں کی اسلامی تربیت کریں گے, آخری لمحہ سمجھیں گے تو بڑوں کا احترام کریں گے, آخری لمحہ سمجھیں گے تو صحیح انداز کی تجارت کریں گے, آخری لمحہ سمجھیں گے تو صدقہ کو خیرات سے اپنا ہاتھ پیچھے نہیں کریں گے, آخری لمحہ سمجھیں گے تو مدارس اسلامیہ کو مضبوط بنانے, قرآن و سنت کی ترویج کرنے, قرآن و سنت کی پیروی کرنے کو کبھی کمزور نہیں ہونے دیں گے. اللہ رب العالمین ہم کو اس دنیا میں اسی انداز اور اسی کیفیت کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ سرزمین, یہ دار و خانہ کی مسجد, یہ اس بات کا واضح پیغام ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ میرے والد گرامی مولانا عبدالحمید صاحب رحمانی رحمۃ اللہ علیہ کئی مرتبہ اسی ممبر سے آپ سے مخاطب ہو چکے ہوں گے. اللہ رب العالمین ان کی اور اس سرزمین پر پلنے والے تاجر جو گزر گئے ان کی مغفرت فرمائے, جو باحیات ہیں ان کو قرآن و سنت کی پیروی کرنے اور قرآن و سنت کی پیروی کی ترویج کے لیے تعاون کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ سرزمین تاجروں کی سرزمین ہے, تاجر جس کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اور ایک امانت دار تاجر جو حلال روزی پر تجارت کرتا ہے قیامت کے دن کس طرح سے ہوں گے. جیسے ان دو انگلیوں کے درمیان کوئی تیسری انگلی نہیں ہے, ویسے ہی میرے اور امانتدار تاجر کے درمیان کوئی تیسرا شخص نہیں ہوگا. یہ تجارت اگر ہم نے قرآن و سنت کے مطابق بھال دی, اس تجارت سے ملنے والے فائدے کو ہم نے قرآن و سنت کی ترویج کے لیے صرف کیا, زکات تو نکالی اور زکات کے ساتھ ساتھ صدقات کے ذریعے دینی مشن کو مضبوط کرنے کا ذمہ اٹھایا, تو یہ تجارت ہمارے لیے آخرت کا سودا ہوگی, آخرت کی کامیابی کا ذریعہ ہوگی. اللہ رب العالمین ہمارے تمام بزرگوں کی مغفرت فرمائے, ہمارے موجودہ لوگوں کو اس نظریے کو سامنے رکھ کر کے اپنی موت کو یاد کرنے اور موت کے بعد کی زندگی کے لیے تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم جب تک جیئیں تب تک اسلام پر جیئیں, جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحمید انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم.